तो हाँ जी, वेलकम बैक गाइस इन मीट संधू चैनल। तो आज भी आपको थोड़ी देर आवाज़ कर मारनी होगी क्योंकि जो मेरे हेडफोन्स है ना, इसको मेरे डैडी यूज़ कर रहे हैं और मेरे कुछ करता था, तो आवाज़ थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी आवाज़ की। उसको जुकाम हुआ है, कभी आपको थोड़ी सी अब नेक्स्ट वीडियो में कमेंट करना यार, एक तो ना एक मिनट भाई, गैरेज में चलो। कौन है यार बैग दो आई थिंक, हाँ भाई यही है। एक्सेलरेशन 35 इसकी है। ओ 50 गोल्ड है। और जो हमारी जो ये अमूल है, एक्सेलरेशन देखो भाई, अच्छा ये भी इससे भी मैं तो चेन्नई से न्यू दिल्ली, क्योंकि ये लॉन्ग रूट है ना, तो ये हमारी जाएगी स्लीपर ट्रेन 7 डब्बे, और इतने स्टॉक इनसे क्लियर करने हैं। यार पता नहीं भाई क्यों इतना जुकाम हो रहा है यार। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब याद से कर लेना। हमारी ट्रेन
मंगाते हैं नो गेमर्स reached too early यार वंदे भारत हमारी इंडिया की सबसे तेज भागने वाली ट्रेन है। इसमें भी वही कोई कंपनी है एक्सेलरेशन है इसकी टॉप स्पीड है 160 किलोमीटर पर आवर और उसकी है 200 कुछ गेम रियल में यार मुझको याद नहीं है अब है इसकी यार हमारी ट्रेन है ना थोड़ी सी फास्ट चलती है Leave in 16 minutes. Leave in 16 minutes. यहाँ पे ये रहा ये थोड़ा सा ठीक सा स्टेशन है बैंगलोर अब कौन सी आई भाई राजधानी कौन सी है यार नॉर्मल भी ट्रेन है इंजन तो वैग 1 था वैग 1 मेरे मतलब ये वाली स्पीड में थोड़ी ना यार एक तो नहीं लगती है यार बीच में हमारे इंडिया में लगता है रखनी नीचे रोड के ऊपर से हमारी डबल डेकर सुपर फास्ट स्लीपर ट्रेन पास करते हुए बेंगलोर में पहुंचते हुए हमारी सुपरफास्ट
ये क्या करते होते हैं यार ये भाई, मुझको समझ समझ नहीं आता रे। क्या ये क्या भाई, लेफ्ट ये देखो भाई, पुश योर थ्रोटल इसकी तो यार एंड जी। तो अभी हम स्टोरी मोड चैलेंजेस तो नहीं है, स्टोरी मोड करते हैं सीमेंट ट्रांसपोर्ट करना है भाई, सीमेंट। एक ही से स्टेज में तो लोडिंग होने के लिए, लेकिन बहुत बड़ा है भाई, बहुत बड़ा है भाई, बहुत बड़ा। भाई एक ही है लेकिन बहुत बड़ा साइज है ना भाई। नो एमबी एनओ वाला नहीं, NINE 9 MB का साइज। अबे यार अबे भाई हो जा लोड यार। ओ भाई सीमेंट के ट्रक को देखो। Thanks for arriving on लेकिन time. भाई We have to हमें load मारे all ना these trucks of भारत cement में into the train. वंदे Once you भारत go जैसी through speed of एडवांस 200 ट्रेन trains, आनी so हो, the workers can लेकिन fill the हम next लूज coach. कर रहे हैं हमारे Once all लेजेंड्स coaches को। are done, you can leave and go to the जिन्होंने jump site. हमको Sounds ट्रेन का good. सफर Can we get पहले started? दिया है। अबे कहाँ लेके जाना? अबे सॉरी यार भाई, पार्क कोच हुआ है। अबे अबे आ जाएंगे हमला, देखी सजा दिलवा दूंगा अपने मालिक से। कई बार बे यार क्या कर दिया स्टार्ट लोडिंग भाई। ऑटोमेटिक चल अब लोड कैसे करवाना है? हाथ रख रहे हैं 2-3 पे ना, ऐसे लोड हो रहा है ऐसे। कोच भाई सारे कोच में करना मुश्किल है। ट्रेन की बात तो नहीं हो सकती, वो डर आ रही है। वैसे यहाँ पे मुझको दिख रहा है कितने ऊपर आगे लाना। अबे भैंस की ऐसी लोड करवा दो भाई, कितने डब्बे हैं यार ऐसे ही भाई साहब। हो गया लोड। चल अबे तो खुद ब खुद हो गया भाई। वहाँ पे क्या हुआ? रीच द डेस्टिनेशन। इंडियन रेलवेज लेजेंड, कुछ भी जानो लेजेंड। The work is already underway. Working on the What dam. river is the dam on?
What river is? It's a fantastic project on the River Jhelum. We built another dam a while back on China. Oh, भाई क्लाइम कर रहे How हैं much farther ये do तो we need to go? हमारा लेजेंड Some more. There will be a change in क्लाइम कर altitude. सकते हैं भाई लेजेंड्स It's a special track we laid ourselves for transporting material to site. We will be coming back soon for another 4 trips, I am sure. अब Especially once भाई we commence the powerhouse war. साइड व्यू भी नहीं कर सकते ऑर्बिट We are transporting a huge turbine part after a few months. We are still trying to figure out the logistics. चल It's Okay, a nightmare chal. situation. Let's see what solution we come up with. Looks like we are nearing our destination. Get ready. You ain't seen anything like it. अबे वाह भाई कैसा कैमरा एंगल दिया तुमकी तो चल मैं नहीं हाँ जी दोबारा आ गए ये कैसा है स्पीड टेस्टिंग मिशन अबे यार ये हमारी भाई तो स्पीड याल्ला अरे भाई अब चलो दोस्तों आज की इस वीडियो को करते हैं यही बट एंड तो मिलते हैं भाई नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाय।